क्या खतरनाक व्यू आ रहा है यार, कसम से। ऊपर से देख बादल का सीन है जो क्या मस्त हो रहा है। रिजॉर्ट का चीज़ सकते लेकिन यहाँ रिजॉर्ट एक ही नहीं है सब। मस्त आ रहा है। नीचे फूल देख रहे हैं जी। पूरा क्लैरिटी में आ रहा है जो वीडियो।